Good morning everyone. I am a science teacher, Ms. Sangeeta Kumari. Today I am going to teach you chapter 4, birds, and this is the topic 1. Okay student? So student, in the previous video I am completed the chapter 3. That's why we started new chapter. So the chapter name is birds. Birds means student Pakshi. Okay. So you have must see different types of birds around you. आप लोग क्या किए होंगे? बहुत सारे birds देखे होंगे अपने आसपास में. Birds are one of the most beautiful and colorful animals in the world. जो bird होता है ना बहुत ज़्यादा colorful और beautiful animals है, ठीक है? World में. Name these birds which you must have seen around. The students आपके books में ऐसे photos दिए हुए हैं. आप लोग birds का नाम लिखना है, ठीक है? First में क्या है आपका? Parrot. Second में crow, third में hen. You have to mention the name. Now we did parts of bird. Bird की क्या-क्या parts होते हैं? All birds are alike in certain way and most of them have common body part as shown here. हर एक body जो birds होता है ना, सबका जो body parts होता है वो कहीं ना कहीं same ही होता है, okay? जैसे कि फीमेल बॉडी में फीमेल का दूसरे ह्यूमन से बॉडी पार्ट सेम होता है ना, हैंड, आईज, नोज, एवरीथिंग. तो वैसे ही बर्ड्स में भी सेम होता है. तो वो क्या क्या बॉडी पार्ट्स हैं स्टूडेंट? वी डिड बीक, विंग्स, लेग्स, क्लो एंड टेल. ये सारे बॉडी पार्ट्स किसमें होते हैं? बर्ड्स में होते हैं. लुक एट दिस पिक्चर स्टूडेंट. देयर बर्ड्स. बर्ड्स में क्या है? इसका जो आएगा बीक है, चोंच है, फिर ये इसकी विंग्स है, लेग्स है, क्लॉज, पंजा और इसकी टेल मतलब पूंछ है. Okay. So some of the feathers help the bird to keep warm, while others help them to fly. तो birds के पास बहुत सारे feathers होते हैं, जिसमें से कुछ क्या करते हैं? birds को warm रखने के लिए, गर्म रखने में मदद करते हैं, और कुछ क्या करते हैं? birds को उड़ने में help करते हैं. Now our next topic is how birds fly. birds कैसे fly करते हैं? So a bird's body is very suited for flying. जो birds की body होती है वो क्या होती है? बहुत ज़्यादा suited होती है उड़ने के लिए, fly करने के लिए. Okay? तो मैं देखते हैं birds का body कैसा होता है जो fly कर लेता है. तो our first topic is shape. Shape means आकार. So a bird's body is shaped like a boat. birds का body का shape कैसा होता है? एक boat की तरह होता है, ठीक है? This cut it to throw the air easily. और ये boat में जो shape body होता है वो क्या करता है? एयर को, हवा को बहुत आसानी से कट करता है, ठीक है? और fly करने में हेल्प करता है. Now next is bones. Okay? तो its bones are light and जो birds की bones होती है बहुत लाइट वेट होती है, मतलब कि बहुत हल्की होती है. This make it body very light. और जब birds की bones ही लाइट वेट होती है तो क्या होता है? वो अपनी पूरी बॉडी को लाइट बना देती है, हल्की बना देती है, और हल्की चीजें आसमान में उड़ सकती है ना, तो इसलिए birds को फ्लाई करने में इसकी bones क्या करती है? हेल्प करती है. Now next is wing. तो wings is instead of arm. तो wings होता है क्या होता है? arm से जुड़ा हुआ होता है. Okay? Wings are joined to bird's body very strong. तो wings होता है birds की body से क्या होता है? बहुत ज़्यादा strong, मतलब कि बहुत ही मजबूत रूप से जुड़ा हुआ होता है. Okay? जो wings होता है birds का वो क्या करता है? उसके मसल को move और down करके उड़ने पे fly करने पे हेल्प करता है. क्या करते हैं? move और down. और जो ये move down का प्रोसेस होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? अप स्ट्रोक बोलते हैं और डाउन स्ट्रोक बोलते हैं. ओके स्टूडेंट, लुक एट दिस पिक्चर स्टूडेंट. फर्स्टली बर्ड इज डूइंग अप स्ट्रोक. बर्ड फ्लाई करता है, अपने पंख ऊपर ले जाता है, जिसको हम अप स्ट्रोक बोलते हैं. फिर वो धीरे धीरे बर्ड से क्या करता है? नीचे आता है, डाउन स्ट्रोक. फिर इसको ऊपर लाता है, फिर धीरे धीरे करते नीचे लाता है, फिर डाउन स्ट्रोक बोलते हैं. इस अप स्ट्रोक और डाउन स्ट्रोक से क्या करता है? बर्ड फ्लाई कर पाता है. ओके. नेक्स्ट इज टेल. तो इट हैज टू चेंज डायरेक्शन व्हाइल फ्लाइंग. तो जो टेल्स होता है बर्ड्स का वो हेल्प करता है. किसमें हेल्प करता है? बर्ड्स को डायरेक्शन चेंज करने में. जब बर्ड्स उड़ता है ना हवा पे उसको डायरेक्शन चेंज करना होता है. नहीं हमको सीधा जाना है, वो टेढ़ा घूमना है, तो तिरछा जाना है, पीछे मुड़ना है. तो ये सब हेल्प करता है, इसका टेल हेल्प करता है. नाउ आवर नेक्स्ट टॉपिक इज फीदर्स. फीदर्स मींस पंख. So a bird's body and wings are covered with many feathers. जो birds का body होता है ना वो सिर्फ किससे कवर होता है? feather, wings से, पंख से. Okay? Birds are the only animal that have feathers. जो birds ही वर्ल्ड में एक ऐसा एनिमल है जिसके पास पंख होता है. Okay?
डाउन फिगर, बॉडी फिगर एंड फ्लाइट फिगर. So down feather, these are soft and fluffy feather. They make to keep the birds warm. तो down feather होता है ना, वो तो soft और fluffy होता है, ओके soft होता है. और ये feather किस क्या हेल्प करता है birds को warm, मतलब कि गर्म रखता है, ओके. Next is body feather. This feather help to keep the bird body straight in color. अब next क्या आता है body feather. ये body से जुड़ा हुआ है feather. नाम ही body redness के बाद body को shape देता है bird के body को. और shape के साथ जो भी बर्ड्स कलरफुल होते हैं ना, तो कलरफुल फिगर इनके इसमें पाए जाते हैं, ओके. बॉडी फिगर है. नाउ नेक्स्ट इज फ्लाइट फिगर. तो दीज आर बिग फिगर. जो ये फ्लाइट फिगर्स होते हैं ना, ये क्या होता है बड़े फिगर्स होते हैं. और इन्हीं में क्या होता है, दीज आर फाउंड द विंग एंड टेल. और इन्हीं फिगर्स में विंग्स और टेल फाउंड किया जाता है, ओके. विंग और टेल उसी फिगर्स में अटैच होते हैं. दे हेल्प द बर्ड फ्लाई. और ये मदद करते हैं, इसमें मदद करते हैं बर्ड्स को उड़ने में मदद करते हैं, ओके स्टूडेंट्स. नाउ आवर नेक्स्ट टॉपिक इज फ्लाइंग फिगर. बहुत सारे बर्ड्स होते हैं, वो क्या करते हैं, अलग अलग तरह से फ्लाई करते हैं, ओके. कैसे करते हैं या फिर उनकी फ्लाइंग में क्या डिफरेंट है वो हम लोग पढ़ते हैं, ओके. फर्स्ट इज पिजन, swallow एंड crane fly long distance. जो पिजन, swallow और crane होते हैं वो क्या फ्लाई करते हैं लॉन्ग डिस्टेंस, मतलब कि लंबी दूरी, ओके. और जस्ट अपोजिट इसके हेन्स एंड पीकॉक. जो हेन और पीकॉक होते हैं वो क्या फ्लाई करते हैं शॉर्ट डिस्टेंस, मतलब कि छोटी दूरी, ओके. ये लंबी दूरी तय कर सकते हैं, लेकिन ये जो बर्ड्स है वो शॉर्ट डिस्टेंस ही तय कर सकते हैं. नाउ नेक्स्ट इज वल्चर एंड ईगल फ्लाई हाई. जो वल्चर और ईगल्स होते हैं ना वो हाई मतलब बहुत ऊंचाई में उड़ते हैं, ओके. यू आल्सो सो काइट, मतलब बहुत आप लोग चील या ईगल्स वगैरह देखे होंगे, तो आप लोग देखे होंगे कि आसमान में बहुत ज़्यादा हाई से उड़ते हैं. And just opposite them, swallow and bulbul fly lower down. See opposite जो sparrow होते हैं आपके और जो बुलबुल बर्ड्स होते हैं वो क्या करते हैं लोअर डिस्टेंस, मतलब कि नीचे नीचे कहीं पे उड़ती है, वो कमी शॉर्ट दे देती है, ठीक है. नाउ नेक्स्ट इज सम बर्ड्स कैन नॉट फ्लाई. कुछ बर्ड्स ऐसे भी हैं जो ना तो लॉन्ग डिस्टेंस लेती है, ना तो शॉर्ट डिस्टेंस लेती है, ना हायर लेती है, ना लोअर डाउन लेती है, बल्कि वो उड़ती ही नहीं है, फ्लाई नहीं कर पाती है. These are called flightless birds. इनको क्या बोलते हैं, flightless bird बोलते हैं. Ostrich, kiwi and emu, ये सारे जो birds हैं जो fly नहीं कर सकते हैं. Penguin also cannot fly. जो penguin होती है ना ये भी fly नहीं कर सकती है. But its wings, but it use its wings to swim in water. लेकिन ये अपने पंख को कहाँ यूज करती है, स्विमिंग करने वाटर पर, ताकि वो अपना फूड दैट मींस फिशेस को कैच कर सके, ओके. और यू नो अबाउट दिस स्टूडेंट, पेंगुइन्स आर द एक्सीलेंट स्विमर. जो पेंगुइन्स होती है ना बहुत अच्छी स्विमर भी होती है, ओके स्टूडेंट. सो स्टूडेंट, इट वाज द टॉपिक 1 of this chapter 4 birds, okay. I clear the topic 2 videos in the next